नमस्कार। मैं सविता पांडे एक लघु कथा सुना रही हूँ। शीर्षक है मिटत न हिय का शूल। मैं एक मरती हुई भाषा बोलती हूँ। तुमने कहा था कि तुम कोई ऐसी भाषा जानते हो जो हमें हमारे गंवारूपन और उज्जडता से उबार ले जाएगी और हम वो तमाम दूरियां लांघ आए जहाँ तक हमें विकास की दौड़ में पीछे धकेलती हमारी भाषा सुनी या बोली जा सकती थी। और इस तरह अपनी भाषाई गरीबी को मुंह चिढ़ाकर और ठेंगा दिखाकर हम मीलों दूर निकल आए। कभी कभी अपनी छोड़ दी गई बोली बानी किसी को बोलता सुन तुम उस पर हंसते और अपनी नई अभिव्यक्ति तकनीक के महान होने का दम भरते। तुम दिन भर घर से बाहर रहते और उस नई भाषा को सीखने के नए नए जुगत भिड़ाते। मैं शाम ढले तक टीन शेड की छाँव में अपनी गृहस्थी जुटाती और उंगलियों के इशारे से साग भाजी और राशन खरीद लाती। रात गए जब तुम लौटते तुम्हारे हाथों में कई तरह की किताबें और कैसेट सीडी होते। हम दोनों रात रात भर जाग कर रिकॉर्डिंग्स देखते सुनते और किताबों का रट्टा मारते। तुम कहते कि एक दिन जब हम वह नई भाषा सीख जाएंगे तब मुझे दिन भर टीन शेड के नीचे तपना नहीं पड़ेगा। हर दिन सीखते और इजाद करती अपनी नई कोशिशों के तहत एक दिन तुम एक बड़ा सा आईना उठा लाए। उस आदम कद आईने के सामने खड़े हो तुम अलग अलग तरह के वाक्यों का अभ्यास करते, फिर मुझे उनका मतलब समझाते और मुस्कुराते। लेकिन मुझे तुम्हारी आंखों में छिपी खीज दिख जाती कि लाख कोशिशों के बावजूद तुम वह नई भाषा नहीं सीख पा रहे थे। 3 महीनों में तुम्हें वह भाषा सिखला देने की किसी कोचिंग सेंटर का दावा भी फेल हो चुका था। तुम मेरे चेहरे पर अपनी भाषा न बोल पाने का दर्द पढ़ते और अपनी आंखें फेर कर सो जाते। रात गए हम दोनों अपने जेहन में बचपन से समाई हुई भाषा बड़बड़ाते हुए पकड़े जाते और शर्मसार हो उठते। तुम्हारे कहीं चले जाने के बाद मैं तुम्हारे लाए आदम कद आईने के सामने खड़ी हो तुम्हारी नकल करती, लेकिन मेरी मैली कुचैली सूती साड़ी और मांग भर पीला सिंदूर मुझे चिढ़ाते से लगते। तब मैं अपने अंदर घुट रही भाषा में घंटों बतियाती, अपनी भाषा में तुतलाती, खेलती, शर्माती, हंसती और कभी कभी तो जी भर के गालियां तक देती। एक दिन ऐसे ही जब मैं अपनी भाषा का कोई गीत गा रही थी कि तुम आ गए। मुझे अपनी भाषा में गाता देख बिफर उठे और मुझे एक थप्पड़ जड़ दिया। मेरे बचपन का गीत मेरी रुलाई से
रूंध गया था। मेरे रूंधते गले के साथ तुम्हारी आवाज घुल मिल रही थी। तुम भी वही गीत गा रहे थे जो अभी अभी मैंने गाया था। यह हमारा संयुक्त शोक गीत था, अपनी मरती हुई भाषा के प्रति हमारा समर्पण। धन्यवाद।